नुआपड़ा पुलिस को मिली बड़ सफलता 160 पीस कफ सिरप जबत करने सह 5 जन को गिरफ्त कर सदर पुलिस 5 अभियुक्त हेले स्थानीय तेलीपड़ार दिनेश सुना भूपेन बंशर और इग्रिशन कॉलोनी अतीश मल्लिक सागर बाल और सिरतल नजी हरपाल आज बेपार पर सदर नुआपड़ा स्थित तेलीपड़ा देशी मदबाटी छकरे एस कफ सिरप धरी बेपार उद्देश्य आसीथिबा बेले पुलिस खबर पाई चढ़ाऊ करथिला। सेमानक ठारू 160 पीस एसके कफ सिरप जबत करने सह 5 जन को गिरफ्त करा नुआपड़ा थाना अधिकारी आदित्य महाकुड़ सूचना दैछन्ति।